नोएडा अथॉरिटी के सीईओ डॉक्टर लोकेश एम की सख्त हिदायत के बाद अवैध निर्माण और अतिक्रमण के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। फिर भी भूमाफिया अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। नोएडा अथॉरिटी के अफसरों ने सेक्टर 86 में अवैध निर्माण करने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई की है। अधिकारियों ने कार्रवाई पर करोड़ों रुपए की जमीन को कब्जे से मुक्त कराया। इस अभियान के दौरान मौके पर फेज 2 थाने की पुलिस भी तैनात रही। कुछ लोग अवैध निर्माण कर इसे कब्जाने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ पर 5 दुकानें और आवासीय कमरे बनाए जा रहे थे। शिकायत मिलने पर जमीन खाली करने के लिए कई बार नोटिस भेजे गए, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया और ना ही जमीन से कब्जा हटाया।